भेड़ है, कैमल है, ये क्या है? ओ ये तो गैंडा है, एलिफेंट है, ये तो जेब्रा है और ये जिराफ है और ये भी शायद गैंडा ही है। वाह वाह, एवेंजर इनको मारने आ रहा है क्योंकि ये सब इन बेचारों को खा जाएंगे। ये हमारा एवेंजर इनको मारने आ रहा है। वाह, मारो इनको मारो। वाह, बहुत मजा आ रहा है। अरे शेर को मार रहा, बड़े वाले को। वाह वाह, ये देखो आज हमारे साथ में कौन है? ढोल वाले जोकर अंकल। और ये देखो इधर कौन है? चतुर लोमड़ी। वाह, आज ढोल वाले जोकर अंकल बजाएंगे ढोल और हमारी लोमड़ी करेगी डांस। चलो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो हमारी चतुर लोमड़ी डांस कर रही है और हमारे जोकर वाले अंकल ढोल बजा रहे हैं। वाह, बहुत मजा आ रहा है। मेरी लोमड़ी को बहुत मजा आ रहा है। वाह, तुम दोनों ने तो क्या परफॉर्मेंस की, मुझे तो बहुत मजा आया। ये देखो आज हमारे पास में क्या है? चकाचक न्यू कार। वाह, कितनी सुंदर है। और ये देखो इसके ऊपर रूफ भी है, बहुत मजा आने वाला है। और ये देखो हमारे पास में दूसरी और एक न्यू गाड़ी। इसमें देखो, ये दिख रहा है क्या आपको? ये देखो ड्राइवर भी बैठा है। ओहो, इसमें हम सामान लेके आते हैं। तो चलो इन दोनों की आपस में हम फाइटिंग करवाएंगे। वाह, ओ क्या फैक्ट शॉट था, बहुत मजा आया। चलो एक बार फिर करते हैं। वो 1 2 3। वो अरे वो तो हमारी क्रेटा उधर चली गई। ये देखो आज हमारे पास में क्या है? एक डायनासोर जो अपने मुंह से धुआं निकालता है। वाह, कितना अमेजिंग है ये देखो। वाह, ये